This is our edge router. Okay. And this is ISP router. हाँ क्या हुआ? पानी पी क्या रहा है? उसको बोलना पानी भेज देगा साथ में क्लास में भी. सिंबल चेंज कर रहा हूँ. This is our ISP router and change host name ISP. There is a switch and behind this switch there is some LAN users. अच्छा आपको अपने लैपटॉप को GNS से कनेक्ट करना आता है ना. देखो यार अभी मैं क्या करने वाला हूँ, मैं ये जो लैन यूजर है ना ये एक्चुअली मेरा लैपटॉप है. मैं जो ये केबल यहाँ पे कनेक्ट करने जा रहा हूँ ना वो कहाँ पे कनेक्ट होगी? मेरे लैपटॉप पे ये दो लैन कार्ड है. ये वो लैन कार्ड आपको शो कर रहा है. कोई भी आप लैन कार्ड पे क्या कर सकते हैं, वो केबल कनेक्ट कर सकते हैं. ठीक है तो मैं इस डेस्कटॉप को ओपन करता हूँ. आई एम गोइंग टू कनेक्ट वायरलेस लैन कार्ड. मैंने वायरलेस लैन कार्ड एक ऐड किया है तो अब यहाँ पे एक ही लैन कार्ड दिखाएगा, दैट इज दिस वायरलेस लैन कार्ड. ओके सो मेरा लैपटॉप जो है वो किससे कनेक्ट हो चुका है? इस स्विच से कनेक्ट हो चुका है. नाउ दिस लैपटॉप कैन डायरेक्टली कम्युनिकेट टू द GNS. GNS से कनेक्ट हो चुका है मेरा लैपटॉप अभी फिलहाल. ओके एंड वी विल कॉन्फिगर आईपी एड्रेस ऑन विच लैन कार्ड, ऑन दैट वायरलेस लैन कार्ड. वाईफाई लैन कार्ड के ऊपर हम लोग क्या करेंगे, आईपी एड्रेस कॉन्फिगर करेंगे. ठीक है एंड दैट वायरलेस लैन कार्ड इज कनेक्टेड टू द स्विच. मैंने अपना लैपटॉप कनेक्ट कर लिया वायरलेस से, सॉरी इस GNS से. ठीक है और एक और काम कर लेते हैं. इसमें थोड़ी प्रॉब्लम आ रही थी तो मैं एक काम करूंगा यहां पे. मैं एक और राउटर यूज कर लेता हूं एंड दिस राउटर विल एक्ट एज ए होस्ट. सो आई एम गोइंग टू चेंज द सिंबल. होस्ट नेम इज होस्ट वन. So this is our enterprise network. ये किसका network है? Network bulls. और हमने ISP से क्या ले रखा है, एक इंटरनेट लाइन ले रखी है. ठीक है आईपी एड्रेसेस पता ही है क्या यूज करने हैं हमने. ऑन दिस सेगमेंट वी विल यूज 192.168.1.0/24. ऑन दिस सेगमेंट वी विल यूज 192.168.10.0/24. So on this interface we will use 10.1 and 10.2 on this interface. Okay. On this interface 192.168.20.0/24. So 20.1 will be on this interface, 20.2 on this interface. And on these interfaces we will use 15.1.1.0/30. Bol diya unka hi. And we will create a loopback on this ISP router 8.8.8 and this 8.8.8 will be our DNS server. And we will
use one more loop back, that is 1.1.1, and this will be, let's suppose 1.1.1 is google.com, www.google.com. okay, so first of all I am going to configure IP addresses. An ISP router and this host. So first of all I am going to configure R1 interface Ethernet 1x1, IP address is 192.168.1.1, say no, shut down. Exit interface Ethernet on 1x0. I'm using 192.168.10.1. IP address okay configure on R2. Interface Ethernet 1x1. IP address will be 192.168.1.2. Okay, no shutdown. Exit interface Ethernet 1x0. IP address will be 192.168.20.1. Say no shut. Okay. Now on Edge router, interface Ethernet on 2x0, 192.168.10.2. Say no shut. Interface Ethernet 2x1. Will be 20.2, say no shutdown. And on serial 1x0, IP address will be 15.1.1.1. Okay. Now on ISP router, interface serial 1x0. 15.1.1.2.255.255.255.252. So no shutdown. And I'm going to create a loopback, that is 1.1.1.1.255.255.255.0. And my description bhi de raha hu. www. Maan lete hai mera google.com hai. Okay. And one more thing, we will create one more loopback. That is 8.8.8.8. And I'm saying description, this is our DNS server. So IP interface brief. Okay. Yeah, IP address ki configuration hogi. Now we will use EIGRP protocol in our enterprise network on all the routers. So on R1 router EIGRP 100, no auto summary, network is 0000. All the interface will be advertised into EIGRP. Ab network 000 command ka kya matlab hai pata hai na sabhi ko. Okay. On R2 as well, router EIGRP 100, say no auto summary, network is 000. All the interfaces will be advertised into EIGRP. On Edge router also I am going to configure EIGRP protocol, router EIGRP 100, say no auto summary, network is 000. And one more thing, we always configure these LAN interfaces as a passive interface. Pata hai na? In LAN users ko koi EIGRP ke messages ki EIGRP messages required nahi inke liye. So we always configure our LAN interface as a पैसिव इंटरफेस. तो मैं पैसिव इंटरफेस बना रहा हूं इनको. राउटर EIGRP 100 से पैसिव इंटरफेस इज इथरनेट 1x1.
and R2 as well. Configure router ESGRP 100 say passive interface is Ethernet 1x1. Now these two router will become neighbor of edge router, है ना? Edge router पे दो neighborship दिखाएगा, show IP EIGRP neighbor. And we always configure a default route toward ISP router. तो मैं edge router पे क्या करूँगा? Show IP. We have configured a default route toward ISP. Okay, इतना काम हो गया. Now these LAN users are also required IP addresses, right? So what we will do, we will configure these R1 and R2 as a DHCP server. So मैं इन दोनों को as a DHCP server configure करने जा रहा हूँ. So these router will provide IP address, will provide automatically IP address to these LAN users. So first of all on R1, I am saying IP DHCP pool NB network, it's 192.168.1.0/24, and it will provide default gateway also. So default gateway will be what? See, we will aggregate these physical default gateway into a logical, into a virtual default gateway, and that virtual default gateway will be 192.168.1.100. This is our virtual default gateway. So when R1 will provide a IP address, when R1 will provide dynamic IP address, it will also provide a default gateway. So default gateway will be 100. Okay, and one more thing, these LAN user can communicate to the internet with using IP address only. If you want to communicate from these LAN user to the internet with using name, then these LAN user will be required a DNS server also. So what we will do, it will provide DNS server also. DNS server IP address is what? 8.8.8.8. ओके, एक और चीज, इस डीएचसीपी के पूल में नंबर ऑफ आईपी एड्रेसेस कौन से हैं? 12254 पूल को, हाँ वो हमने आईपी यहाँ पे क्या करने पड़ेंगे, एक्सक्लूड करवाने पड़ेंगे ना. अदरवाइज अगर इसने 1.1 प्रोवाइड करवा दिया, वो आईपी यहाँ पे मिला हुआ है. 1.2 प्रोवाइड करवा दिया, वो यहाँ पे मिला हुआ है. 1.100 प्रोवाइड करवा दिया, वो हमारा वर्चुअल आईपी है. सो वी विल एक्सक्लूड these IP addresses. So IP DHCP say excluded address 192.168.1.1, 1.2 and 1.100. Now this DHCP server will never provide these IP addresses. Okay, ये DHCP server क्या करेगा, IP provide करवाएगा. अब ये DHCP server down हो गया, फिर उनको IP कौन provide करवाएगा? So we are having two gateway. So I will configure this R2 as a DHCP server. इसको भी हम लोग DHCP सर्वर वर्क करवाएंगे, ठीक है? रिडंडेंसी के लिए, लोड बैलेंसिंग के लिए. ओके, अगर एक DHCP सर्वर डाउन हो जाए तो दूसरा DHCP सर्वर क्या करता रहेगा, आपको डायनेमिकली आईपी एड्रेस प्रोवाइड करवाता रहेगा. फाइन, सो ऑन R2 एज वेल आईपी DHCP पूल, पूल नेम इज NB, नेटवर्क इज व्हाट, 192.168.1.0/24, एंड डिफॉल्ट राउटर 192.168.1.100, एंड DNS सर्वर विल बी 8.8.8.8, एंड आईपी DHCP एक्सक्लूडेड एड्रेस इज 192.168.1.1, 1.2 एंड 1.100. ये आईपी एड्रेस हमने क्या कर दिया, एक्सक्लूड करवा दिया. फाइन, बट कई बार क्या होता है, अभी पैकेट फ्लो पे आया नहीं हूं मैं, पहले हम लोग ये पूरी टोपोलॉजी डिजाइन कर लेते हैं. हमारे यहाँ पे मेन कंसर्न रहेगा किस पे, पैकेट फ्लो के ऊपर. समझ में आ रही है ना बात? नाउ वी आर हैविंग टू DHCP सर्वर एंड पुल इज
192.168.1.0/24। नंबर ऑफ आईपी एड्रेस कितने हैं यहाँ पे, 12254 एंड ऑन दिस डीएचसीपी सर्वर ऑल्सो 12254। अब क्या हो सकता है, who will provide the IP address to these client users, this DHCP server or this DHCP server, इन दोनों में से कौन सा DHCP server IP provide करवाएगा LAN users को, when these LAN user will generate a discover message, your discover message will received by both DHCP server, बट हु विल प्रोवाइड द आईपी एड्रेस। देखो इन दोनों में से जो इसको पहले ऑफर देगा, जो भी इन दोनों में से पहले इसको ऑफर देगा, ये उसी के लिए क्या करेगा, उसी आईपी के लिए रिक्वेस्ट करेगा, तो उसी डीएचसीपी सर्वर से आईपी मिलेगा। समझ में आ रही है बात। नॉर्मली होता क्या है, ऑफर तो दोनों देंगे ना, ये क्या भेजेगा, डिस्कवर मैसेज आएगा डीएचसीपी सर्वर के पास में। नाउ दिस इज अवर डिस्कवर मैसेज। नाउ बोथ डीएचसीपी सर्वर विल गिव ऑफर, और अब ये किस ऑफर के लिए रिक्वेस्ट करेगा, जो पहले रिसीव होगा, जो पहले ऑफर रिसीव हुआ है उसी ऑफर के लिए क्या करेगा, ये रिक्वेस्ट करेगा। तो पहले अगर आर वन ने ऑफर दिया तो इससे आईपी मिल जाएगा, पहले अगर आर टू ने ऑफर दिया तो उससे आईपी मिल जाएगा। इतनी चीज क्लियर है। अब ऐसा भी तो हो सकता है, This DHCP server providing IP address 192.168.1.for example 10, 9 तक IP प्रोवाइड करवा दिए थे और फर्स्ट IP will be what? DHCP server is going to provide IP address 192.168.1.3। कौन सा IP यहाँ पे फ्री पड़ा है, यही IP है ना 1.3 है ना, वो इसको क्या कर देगा, प्रोवाइड करवा देगा। अब हो सकता है ना ये भी IP के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं और इसको ऑफर कौन पहले दे रहा है, ये वाला DHCP, तो इस पे भी तो फ्री आईपी कौन से पड़े हैं, 1.1 एंड 1.2 आईपी एड्रेसेस एक्सक्लूडेड, सो इट विल प्रोवाइड 1.3। तो अब क्या हो सकता है, आईपी एड्रेस यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है ना, आईपी एड्रेस क्या हो सकता है, कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है, तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे, इवन ग्रेसिस आर भी जनरेट होता है ना, बिफोर प्रोवाइडिंग आईपी एड्रेस डीएचसीपी सर्वर विल जनरेट ए ग्रेसिस आर, उस आईपी को चेक करने के लिए करता है ना, ऐसा भी तो हो सकता है। यहाँ पे एक और स्विच कनेक्टेड है, ठीक है, और इसने इसको एक आईपी प्रोवाइड करवा दिया था 192.168.1. फॉर एग्जाम्पल देर इज, ये जो लैन यूजर है वो इस स्विच के साथ में इस तरह से कनेक्टेड है, इन दोनों के बीच में कोई लिंक नहीं है, यहाँ पे एक और स्विच था इस तरह से कनेक्टेड है। इस डीएचसीपी सर्वर ने इसको क्या कर दिया था, एक आईपी प्रोवाइड करवा दिया था क्या, 192.168.1.3 आईपी मिल गया इसको और इस डीएचसीपी सर्वर से मिला था, और ये लिंक उसके बाद में क्या चला गया, डाउन चला गया। इसको आईपी क्या मिल चुका है, 1.3 मिल चुका है। नाउ दिस लैन यूजर वांट टू गेट ए आईपी एड्रेस फ्रॉम डीएचसीपी सर्वर, सो इट विल जनरेट ए डिस्कवर मैसेज, ये भी अपना डिस्कवर मैसेज भेजेगा और इन दोनों डीएचसीपी सर्वर को क्या हो जाएगा, रिसीव हो जाएगा। लेट्स सपोज इस बार पहले ऑफर कौन दे रहा है, ये दे रहा है, और ये भी कौन सा देगा, 1.3। तो ये पहले क्या जनरेट करेगा, ग्रेसिस आर्प जनरेट करेगा और ग्रेसिस आर्प का रिप्लाई मिलेगा, तो ये लिंक तो क्या हो गया, डाउन हो गया, इसको आईपी एड्रेस ऑलरेडी मिला हुआ है, तो इसको आईपी प्रोवाइड करवा दिया क्या 1.3, और उसके बाद में ये लिंक क्या हो गया, अप आ गया, तो वो आईपी एड्रेस वहां पे क्या हो सकते हैं, कॉन्फ्लिक्ट हो सकते हैं ना, प्रॉब्लम हो सकती है कि नहीं हो सकती है, हो सकती है ना प्रॉब्लम। अगर मेरे पास में रिडंडेंट डीएचसीपी सर्वर है, बैकअप डीएचसीपी सर्वर है, उस केस में प्रॉब्लम आ सकते हैं यहां पे। नॉर्मली प्रॉब्लम नहीं आएगी, ये आईपी प्रोवाइड क्या करवा रहा है 1.3, ये 1.3 आईपी प्रोवाइड करवाने से पहले क्या जनरेट करता है, ग्रेसिस आर्प, अगर रिप्लाई आ जाती है तो सेम आईपी नहीं प्रोवाइड करवाएगा, इट विल प्रोवाइड 1.4, सो आईपी एड्रेस विल नॉट कॉन्फ्लिक्ट, बट अगर इसकी रीचेबिलिटी हट गई तो फिर प्रॉब्लम है ना। तो ट्राई करो, वी कैन डू वन थिंग, वी कैन एक्सक्लूड फ्रॉम 1 to 100 आईपी, और वी कैन एक्सक्लूड 1 to
124 आईपी एड्रेस, इतने ही बनते हैं क्या? नहीं, 125 आईपी एड्रेस ऑन दिस डीएचसीपी सर्वर. वी विल एक्सक्लूड दीज आईपी एड्रेसेस एंड वी विल एक्सक्लूड फ्रॉम 1062 254 आईपी एड्रेसेस ऑन दिस डीएचसीपी सर्वर फ्रॉम दिस पूल. Now what will happen? This DHCP server will provide IP address from 1 to 125. It will exclude .1, .2, .100, and it will provide from 1032 to 125. अरे ये तो हमने यहाँ पे क्या करवा दिए? Exclude करवा दिए ना. ये IP तो कभी provide करवाएगा नहीं है. और ये कौन सी नहीं प्रोवाइड करवाएगा? 1 to 125. तो ये जो प्रोवाइड करवाने वाला है 1 to 125 प्रोवाइड करवाने वाला है, और ये जब भी प्रोवाइड करवाएगा 126 to 254 प्रोवाइड करवाएगा. तो अभी कभी आईपी कॉन्फ्लिक्ट हो सकते हैं? नहीं हो सकते ना. तो हम लोग क्या करेंगे, अगर हमारे पास में बैकअप डीएचसीपी सर्वर है, रिडंडेंट डीएचसीपी सर्वर है, उस केस में हम लोग क्या करेंगे? पूल में से आईपी एड्रेसेस डिवाइड करके क्या कर देंगे? एक्सक्लूड करवा देंगे, ताकि वो आईपी कॉन्फ्लिक्ट ना हो. नाउ व्हेन दिस लैन यूजर विल प्रोवाइड आईपी एड्रेस 192.168.1.3 टू दिस लैन यूजर, एंड दिस डीएचसीपी सर्वर वांट टू प्रोवाइड आईपी एड्रेस टू दिस लैन यूजर, इट विल प्रोवाइड व्हाट? 192.168.1.126, फ्रॉम 126 टू 254. नाउ आईपी एड्रेस विल नॉट कॉन्फ्लिक्ट, है ना. तो हमेशा जब भी डीएचसीपी सर्वर कॉन्फिगर करते हैं, ऐसे ही कॉन्फिगर करेंगे हम लोग. क्लियर है ये चीज? तो एक्सक्लूड करवा दूं ये आईपी एड्रेसेस. सो ऑन आर वन व्हाट वी विल डू, आईपी डीएचसीपी एक्सक्लूडेड एड्रेस 192.168.1.125. नो, इसने तो ये प्रोवाइड करवाने थे आईपी डीएचसीपी एक्सक्लूडेड 192.168.1.256 to 254. ओके, वी हैव एक्सक्लूडेड विच आईपी एड्रेसेस, these IP addresses, okay, and on R2 IP DHCP excluded address from 192.168.1.125. DHCP server हो गया configure. Yes. Now what we will do, now we will configure HSRP.